સુરતમાં નકલીઓની બોલબાલા વચ્ચે ફરી બ્રાન્ડેડ કંપનીના નામે ડુપ્લિકેટ શેમ્પૂ સાબુ અને સિરપ બનાવવાની ફેક્ટરી પોલીસે ઝડપી પાડી ત્રણ લોકોની ધરપકડ કરી ચોવીસ લાખ રૂપિયાથી વધુનો મુદ્દામાલ કબજે કર્યો છે સુરતમાં છેલ્લા ઘણા સમયથી નકલીઓની બોલબાલા ચાલી રહી છે અગાઉ નકલી કી નકલી પનીર નકલી અધિકારી સહિત પકડાઈ ચૂક્યા છે ત્યારે ફરી સુરતમાંથી બ્રાન્ડેડ વસ્તુઓનું ડુપ્લિકેટ કરનારો ઝડપાયા છે વાત સુરતના કાપોદરા વિસ્તારની

फेस सीरम इत्यादि इन सब का वो बनाते हैं वहाँ पर डुप्लीकेट और वहाँ पर बेचते हैं जब हमने वहाँ पर रेड किया तो हमने आ, देखा कि वहाँ पर डिफरेंट कंपनीज के डिफरेंट टैग्स वहाँ पर प्रिंट होके पड़े हुए थे और वो नकली सामान पे आ, उन टैग्स को प्रिंट करके वहाँ पर चिपकाते थे और ऑनलाइन बेचते थे डिफरेंट ऑनलाइन सेलिंग प्लेटफॉर्म्स पर हमने जितना भी वहाँ पर सामान था सारा मुद्दा माल कैप्चर किया और उसकी टोटल वैल्यू चौबीस लाख इकत्तीस है हमने बी एन एस की डिफरेंट सेक्शंस में एक एफ आई आर दर्ज की है और फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए हमने केस रजिस्टर किया है हम ये भी देख रहे हैं कि वो माल कहाँ से ला रहे हैं और कहाँ कहाँ बेच रहे हैं और किन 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 लोगों के साथ उनने कितना पैसा कमाया है चीटिंग करके तीन आरोपियों की हमने अटक किया है अभी और आगे की इन्वेस्टिगेशन हम कर रहे हैं हाल तो सूरत में नकली डुप्लीकेट कंपनी शैम्पू और साबू बनावा फैक्टरी झटपाता सूरत के विस्तार में आठगो द्वारा नकली शैम्पू साबू सहित वस्तु वेचाण कर चर्चा जवाब रही है